हेलो बच्चों, इस वीडियो में जानने वाले हैं वाटर एनिमल्स नेम यानी कि जलीय जंतुओं के नाम। अंग्रेजी और हिंदी में जानेंगे तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। टी यू आर टी एल ई टर्टल। टर्टल मतलब कछुआ। एफ आर ओ जी फ्रॉग। फ्रॉग मतलब मेढक। डी यू सी के डक। डक मतलब बतख। डब्लू एच ए एल ई व्हेल। व्हेल मतलब व्हेल। सी आर ए बी क्रैब। क्रैब मतलब केकड़ा। टर्टल मतलब कछुआ। फ्रॉग मतलब मेढक। डक मतलब बतख। व्हेल मतलब व्हेल। क्रैब मतलब केकड़ा। अगला है बच्चों मगरमच्छ। मगरमच्छ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? क्रोकोडाइल। सी आर ओ सी ओ डी आई एल ई क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल मतलब मगरमच्छ। एफ आई एस एच फिश। फिश मतलब मछली। पी ई एन जी यू आई एन पेंगुइन। पेंगुइन मतलब पेंगुइन। ओ डबल टी ई आर ऑटर। ऑटर मतलब ऊदबिलाव। ए डबल एल आई जी ए टी ओ आर एलिगेटर। एलिगेटर मतलब घड़ियाल। क्रोकोडाइल मतलब मगरमच्छ। फिश मतलब मछली। पेंगुइन मतलब पेंगुइन। ऑटर मतलब ऊदबिलाव। एलिगेटर मतलब घड़ियाल। तो बच्चों ये थे वाटर एनिमल्स नेम यानी कि जलीय जंतुओं के नाम जो कि मैंने इस वीडियो में बता दिए हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।